हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। काफ़ी जो नए क्रिएटर्स होते हैं उनको साउंड चाहिए रहता है, जो फनी वीडियो के लिए साउंड चाहिए रहता है, जो कि वीडियो को फनी वे में कन्वर्ट करता है। ये साउंड्स कभी नहीं मिलते और कभी कभी इनके लिए पेमेंट्स भी करना पड़ता है और पे करके लेना पड़ता है। तो इन फनी साउंड्स के लिए आपको कहीं नहीं जाना, चलिए अपने मोबाइल पे चलते हैं और मैं बताता हूँ आपको कि इस फनी साउंड्स को फ्री में और अच्छी तरीके से डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए पहले मोबाइल में चलते हैं। हेलो गाइस। तो सबसे पहले अपन लोग आ जाएंगे अपने गूगल पे। गूगल पे आ जाने के बाद भाई अपन लोग यहाँ पर सर्च करेंगे माई स्टैंड। यहाँ पर माई स्टैंड नाम की एक वेबसाइट है जहाँ से आप सभी जो फनी साउंड्स हैं उसे डाउनलोड कर सकते हो। तो मनी जो माई स्टैंड है उसमें जाएंगे ब्रो, और सबसे पहला वेबसाइट चूज़ कर लेंगे। देख लो वेबसाइट को, माई स्टैंड, और इसको क्लिक करने पर देखो सभी साउंड्स आ जाते हैं। यहाँ पर देख लो वाइम बूम का है, फॉग है, फट का है, ऐसा इमाउंग अजरोल, सब अच्छे साउंड और आपको बहुत सारे साउंड्स मिलेंगे। इन्हें डाउनलोड कैसे करना है, जस्ट इनके नीचे एक लाइनिंग होती है वाइन बूम साउंड, इसको क्लिक कर देंगे तो ऐसे डाउनलोड हो जाएगा। इसको मैं आगे बता दूंगा, देख लो आप कैसे कितना साउंड्स होते हैं और क्या क्या होता है इनसे। तो ये साउंड्स बहुत अच्छे होते हैं, इनसे आप वीडियो को और भी अच्छा बना सकते हो और फनी में कन्वर्ट कर सकते हो। फनी वे में कन्वर्ट करना बहुत इजी इन साउंड्स की मदद से। तो इसे डाउनलोड करने के बस इसके नीचे को क्लिक करो और देखो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। बस इसको देखो नीचे वो जो बटन है ना उसको ही क्लिक करना है, उस एरो में दिखा है ना उसको क्लिक कर दो और जस्ट वैसे डाउनलोड हो जाएगा और आपको फ़ायदा भी हो जाएगा। ये सारे साउंड्स बहुत ही फ्री होते हैं और अच्छे होते हैं। तो जस्ट क्लिक करो उसके नीचे वाले बटन को, नाम को उसको क्लिक कर दो, उसके बाद हो जाएगा डाउनलोड। डाउनलोड MP3 और देखो डाउनलोड हो गया, क्लिक ओपन। तो इस प्रकार आप सभी फनी साउंड्स को डाउनलोड कर सकते हो। और जो फनी साउंड है इनके लिए एक लाइक तो बनता है भाई। इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए इन्हीं अपडेटों के लिए। इस वीडियो में भाई आपको सिर्फ 2 मिनट में वीडियो बना दी जाती है, 2 से 3 मिनट में, और उससे ज़्यादा नहीं लिया जाता। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। गुड लक।